90% लोग नहीं जानते कि यह किसान जिस पौधे को अभी जमीन से उखाड़ने की कोशिश कर रहा है वह असल में है क्या। दरअसल इसे एलिफेंट फुट यैम कहा जाता है, जिसे गांवों में कई नामों से जाना जाता है, जैसे जिमीकंद, ओल या सूरन। भारत और चीन में इसकी खेती बड़े पैमाने पर की जाती है। बहुत कम लोग जानते हैं कि यह कंदमूल कई स्वास्थ्य लाभों से भरपूर होता है। यह पाचन को सुधारने, वजन घटाने में मदद करने, हृदय को स्वस्थ रखने, हड्डियों को मजबूत बनाने और रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में